हेलो एवरीवन, दिस इज संदीप कुमार शर्मा। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी ठीक होंगे, अपने घरों में हेल्दी होंगे। आज मैं बताना चाहता हूँ बेनाड्रिल सिरप के बारे में, जो एक कफ सिरप है। इसमें आप लोगों को सर्दी, खांसी और गले में खराश हो के लिए ये बेनाड्रिल सिरप बनाया गया है, जो 50 ml में भी आता है, 150 ml में भी आता है, 150 ml में भी आता है। और इसका प्राइस होता है 66 रुपया। और इसमें ये बहुत अच्छा सिरप है जो सूखा खांसी में काम आता है, और सूखा खांसी के साथ साथ ही सर्दी हो उसमें भी काम आता है। गले में खिचखिच हो या जो भी परेशानी हो उसके लिए ये बेनाड्रिल कफ सिरप बनाया गया है। और इसका कंपोजिशन होता है